हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अजय। दोस्तों आज मेरे पास एक Realme का 6 Pro फ़ोन है। दोस्तों इस फ़ोन की जो दिक्कत है वो है इसके स्पीकर की। जो दोस्तों नीचे वाला लाउड स्पीकर होता है उसमें ना आवाज़ बिल्कुल ही मतलब मंदी आ रही है, बहुत ही स्लो आ रही है। तो दोस्तों इस फ़ोन को उसकी जो प्रॉब्लम है वो हमें ठीक करनी है। और दोस्तों मैं आपको बताऊँगा कि ऐसे कंडीशन में कैसे इस चीज़ को ठीक किया जाता है। ठीक है, पहले मैं दोस्तों उसको आपकी आवाज़ इसकी जो है वो चेक करा दूँ कैसी आवाज़ है। ठीक है, दोस्तों ये आवाज़ थी इसकी बिल्कुल ही जो है कि कम आवाज़ आ रही है। मतलब ये कि फुल आवाज़ करने के बावजूद भी वो एकदम मतलब मान के चलो 5 या 10% की ही आवाज़ जो है कि सुनाई देती है। तो दोस्तों आज हम इसी की प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। और दोस्तों देखिए ये स्पीकर जो है वो अंदर की साइड है, इसकी जाली भी जो है वो अंदर की साइड है, बाहर से कुछ नहीं है। और हम बाहर से कुछ पिन वगैरह मारेंगे तो जाली फट सकती है। ठीक है, तो दोस्तों क्या सोल्यूशन मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों पहले इसको ठीक करने के लिए आपको ये बैक ग्लास जो है, इसका बैक ग्लास जो है वो निकालना पड़ेगा। इसको निकालने के बाद ही आप इसके स्पीकर को जो है कि सही कर सकते हो। दोस्तों बैक ग्लास निकालने के लिए आपको एक क्लीनर होना चाहिए। जो ग्लू क्लीनर होता है वो काटते हैं तो साइड में डाल के उससे जो है कि इसको ओपन करेंगे। ठीक है, चलिए मैं इसको जो क्लीनर है इसको पहले डाल के इस बैक ग्लास को जो है कि निकालता हूँ। तो दोस्तों बैक ग्लास जो है कि बड़े ही आराम से निकालना है। ये कांच का होता है, कहीं से ज़्यादा प्रेशर हुआ तो ये चिटक सकता है। ठीक है, चलिए दोस्तों पहले इस ग्लास को निकाल लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने बैक ग्लास को खोल लिया है और अब इसके स्क्रू जो है खोलने पड़ेंगे। दोस्तों बहुत सारे स्क्रू होते हैं, चलिए पहले इसके स्क्रू जो है कि आराम से सब निकाल लेता हूँ, फिर देखते हैं। तो दोस्तों देखिए अब मैंने इसका जो ढक्कन है पीछे का वो खोल लिया है। चलिए इसका पहले कनेक्टर निकालता हूँ ऑन ऑफ का। ओके दोस्तों, अब इसकी बैटरी की चिप है वो निकाल देते हैं। और उसके बाद दोस्तों नीचे का जो सेक्शन है यहाँ पर देखिए ये है इसका स्पीकर। और देखिए दोस्तों कितनी सारी मट्टी है इस पर जमी पड़ी है। तो दोस्तों 99% जो प्रॉब्लम है इसी को ही क्लीन करने से हो जाएगी सही। और चलिए दोस्तों का पहले स्पीकर है वो जो रिंगर है नीचे का लाउड स्पीकर वो निकाल देता हूँ, क्योंकि इसी को ही मेरे को ठीक करना है। ओके, यहाँ से निकाल देते हैं। और दोस्तों ये रिंगर होता है इस तरीके का, ये Realme 6 Pro का रिंगर है। यहाँ पे इसका जो साउंड आता है वो इस साइड से आता है। दोस्तों ये जो साउंड है इसकी जो जाली है ये पहले इसको निकालते हैं। दोस्तों आपको इसमें स्पीकर नहीं चेंज करना है। ये जो जाली जो लगी है ऊपर से, ये जाली जो है कि बिल्कुल ही गंदी हो चुकी है, जो है कि मट्टी जो है कि पूरी जमी पड़ी है। ठीक है, चलिए दोस्तों पहले इस क्लीनर से मैं इस जो धूल मट्टी जो जमी हुई है वो पहले इसको बिल्कुल ही साफ़ कर देता हूँ। ठीक है, तो दोस्तों देखिए अब यहाँ देख कितनी सारी धूल मिट्टी जो काली कितनी निकली है, बाकी जो उसका ग्लू है वो सब निकला हुआ है। लेकिन ये आप देखिए जाली बिल्कुल ही साफ़ हो गई है, जिससे कि आवाज़ में देखिए दोस्तों 100% जो है कि साउंड जो है कि वर्क करेगा। बिल्कुल साफ़ आवाज़ जैसी थी पहले ओरिजिनल जैसी वही आएगी। दोस्तों ज़्यादातर केसों में स्पीकर जब बदलना होता है जब बिल्कुल ही साउंड बंद हो चुका हो या बिल्कुल ही फटी फटी आवाज़ आ रही हो, पिन मारनी जाली फट जाती है, तब हमें स्पीकर बदलना पड़ता है। लेकिन दोस्तों स्लो आवाज़ में जो है कि स्पीकर बहुत ही कम बदलना पड़ता है। इसमें तो दो तरह की जालियाँ होती है, एक स्पीकर जाली होती है और एक बॉडी पर जाली लगी होती है वो होती है। दोस्तों इनको आपको अच्छे से क्लीन करना है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों मैं इसके सिंगर को जो फिक्स करता हूँ। यहाँ देखिए दोस्तों जो बाहर का जो जाली है वो भी गंदी है, यहाँ की जो जाली है ये भी बहुत ज़्यादा गंदी हो रखी है। चलिए इसको भी पहले क्लीन कर देता हूँ। यहाँ से इसको निकाल के अच्छे से इसको दोबारा से क्लीन करते हैं। तो दोस्तों देखिए ये जाली भी मैंने क्लीन कर दी है। तो दोनों जहाँ दोनों की दोनों जालियाँ गंदी पड़ी थी, अंदर वाली बाहर वाली दोनों की दोनों गंदी थी, जिसकी वजह से आवाज़ बिल्कुल ही कम हो चुकी थी। और अब इस प्रॉब्लम से हमारी जो आवाज़ है वो बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी। ठीक है, चलिए दोस्तों मैं अब इस फ़ोन को पैक कर देता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। चलिए यहाँ से इसका बटन लगा दूँ। और यहाँ दोस्तों सारे के सारे मैंने स्क्रू जो है कि टाइट कर दिए हैं, लगा दिए हैं। और काम फाइनली दोस्तों अब प्रॉपर ही हो चुका है। और अब मैं दोस्तों इसको ऑन करता हूँ। ठीक है, तो यहाँ से इसको ऑन करते हैं। चलिए वेट करते हैं इसका ऑन होने का पूरा। तो दोस्तों यही था सॉल्यूशन जो 99% मैं आप कह रहा हूँ दोस्तों, या 99 क्या दोस्तों 100% कह रहा हूँ। आपकी जो स्लो आवाज़ है वो बिल्कुल ही ऐसे ही ठीक हो जाएगी। ज़रूरी नहीं कि आपको स्पीकर इसमें चेंज करना पड़े। ठीक है, तो चलिए पहले मैं इसके पासवर्ड मैं वो चेक कराता हूँ, उसका स्पीकर की आवाज़ चेक कराता हूँ कि कैसा है। ठीक है, यहाँ से सेटिंग में जाते हैं और यहाँ से साउंड की सेटिंग जो है कि साउंड है वहाँ पर जाते हैं। कहाँ चला गया साउंड का, देखते हैं ये है इसका साउंड। ठीक है, चलिए रिंगटोन के जो ऑप्शन है वहाँ पे चलता हूँ। यहाँ आपको सुनाता हूँ रिंगटोन के साउंड। अब सही है।
तो देखा दोस्तों किस तरह से हमने आवाज़ को जो है कि अब बढ़ा दिया है, बिल्कुल ओरिजिनल जो आवाज़ थी वो हो चुकी है। तो दोस्तों इस तरीके से ही इस प्रॉब्लम को जो है कि मैंने सॉल्व किया है। जो अगर दोस्तों अगर आपके फ़ोन में भी स्पीकर की ये दिक्कत आती है, जो आवाज़ कम आ रही है, बिल्कुल स्लो आ रही है और तेज़ करने के बावजूद भी सुनाई नहीं दिया, तो दोस्तों यही एक सोल्यूशन दोस्तों मैं तो कहूँ दोस्तों 100% सोल्यूशन यही है कि आप जो स्लो आवाज़ आए तो इसमें ये जालियाँ जो है कि क्लीन करवा के अच्छे से, तो इनकी आवाज़ को जो है कि दोबारा से ओरिजिनल जैसी आवाज़ इसमें हो जाती है। ठीक है दोस्तों, मैंने इसमें आपको प्रैक्टिकल दिखाया है कैसे आप स्लो आवाज़ को बढ़ा सकते हो किसी भी मोबाइल की, चाहे वो दोस्तों आईफोन हो या एंड्रॉयड हो, दोनों का सेम प्रोसेस है। दोस्तों स्पीकर जब चेंज होगा, स्पीकर जब स्पीकर में आवाज़ बिल्कुल भी बंद हो जाए या फटी हुई आवाज़ आ रही हो, तब जाके स्पीकर चेंज होता है। ठीक है, ओके दोस्तों, थैंक यू।